गाइस लेकिन मैं नहीं बोला तो गाइस आज के वीडियो में बात करने वाले हैं iQOO Z9X फोन में रिंगटोन गाइस कैसे चेंज करें। अगर आप भी कॉल पर एक ही रिंगटोन को लगा के बोर हो चुके, कोई अच्छा सा रिंगटोन लगाना चाहते हैं अपने फोन में, कॉल पर नहीं लगा पाते तो कैसे आप लगा सकते हैं। सेटिंग को देखिए ओपन कर लेना। सेटिंग को ओपन कर लेंगे, नीचे आप स्क्रॉल डाउन कर लेंगे, एक आपको सेटिंग मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस वाली सेटिंग पर क्लिक कर लेना है। और इस पर जब क्लिक करेंगे नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेंगे, ठीक है, सिम वन रिंगटोन का ऑप्शन आएगा, सिम टू का ऑप्शन आएगा। ऐसे आप सिम पे गैस क्लिक कर लेना है और जितना भी ये नीचे आपको रिंगटोन गैस मिलेगा, टोटल आपके फोन में कंपनी का रिंगटोन गैस मिलेगा, ठीक है। बट यहाँ पे अगर आपको कोई कस्टम रिंगटोन को लगाना है गाने का, तो यहाँ पे कस्टम रिंगटोन का जो ऑप्शन है इस वाला ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। आपके फ़ोन में जितने भी रिंगटोन गाने से गाने वाला सॉन्ग वाला सभी ओपन हो जाएंगे, जिसको भी आपको लगाना ऐसे आप उसको सिलेक्ट यहाँ पे कर लीजिएगा। सिलेक्ट गैस कर लेंगे, एक रिंगटोन आपके फ़ोन में बिल्कुल गैस कॉल पर सेट हो जाएगा। तो ऐसे अगर अभी अपने फ़ोन में कॉल पर रिंगटोन को चेंज गैस करना चाहते हैं, बिल्कुल गैस कर सकते हैं।